भाई साहब, जैसा आपने हमारी पिछली वीडियो में देखा, हमने हवा से बोतल को उड़ाया था और आज हम उसी ट्रिक के साथ इस एरोप्लेन को बनाने वाले हैं। ठीक है, चलिए देखते हैं कैसे बनाएंगे। तो इसके लिए हमने कुछ इस तरह से अपने कार्डबोर्ड के कुछ पीस काट लिए हैं। ठीक है, ये है हमारा बैक पैनल और ये भी हमारा बैक पैनल है। ठीक है, और ये है हमारे हवाई जहाज़ के साइड वाले पंख। गाइस, अब हम सिंपली इस पे अपने स्टेप को चिपका लेने वाले हैं। ठीक है, तो गाइस, पहले हम इस एरोप्लेन में यहाँ से पानी भरेंगे। ठीक है, और इसमें पंप की सहायता से हवा भर देंगे। चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं ये हमारी ट्रिक कामयाब हो पाएगी या नहीं। अब क्या नहीं हुआ भैया? छोटो फिर इसमें अपना बोल के सेट कर देगा। और का भाई साहब, ये देखो तब बना देंगे आज। चल भाई, मैं तो सो रहा हूँ। कर दिया था ना तो यूज
तो भाई साहब हमारे एरोप्लेन की लैंडिंग क्या जबरदस्त हुई थी, देखते हुए मजा आ गया, धुआंधार। बोलो अगर हमारी वीडियो बढ़िया लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें, ठीक है।